नमस्ते, हमेशा खुश रहो बिटिया। माई सेल्फ जेवियन डॉक्टर एस बुंदेला, प्रोफेसर फैकल्टी ऑफ एजुकेशन एंड मेथडोलॉजी, प्रोग्राम बीए बीएड सिक्स सेम, कोर्स पेडागोगी ऑफ सिविक्स, ज्योति विद्यापीठ विमेंस यूनिवर्सिटी जयपुर राजस्थान। स्टूडेंट्स, टुडे आवर सेशन इज मेंटेनिंग द इकोलॉजी ऑफ द क्लासरूम पार्ट थर्ड। इन सेशन वी डिस्कस पॉइंट प्रमोट अवेयरनेस एंड सेल्फ रेगुलेशन, मेन पॉइंट्स टू प्रमोट अवेयरनेस एंड सेल्फ रेगुलेशन, लेट्स इन डिटेल। फर्स्ट इज इंट्रोडक्शन। टीचर्स शुड प्रोवाइड स्ट्रक्चर व्हाइल हेल्पिंग स्टूडेंट्स डेवलप ऑटोनॉमी अवेयरनेस एंड सेल्फ रेगुलेशन स्किल्स, बिकॉज टीचिंग एंड लर्निंग आर नेचुरल प्रोसेस। व्हेन वी कंसिडर कंपेरिजन्स इन द नेचुरल वर्ल्ड, वी कैन अंडरस्टैंड देम बेटर। प्रमोट अवेयरनेस एंड सेल्फ रेगुलेशन। अवेयरनेस इंक्लूड्स इंटरनल फिजिकल एंड इमोशनल अवेयरनेस एज वेल एज वंस एक्सटर्नल अवेयरनेस, सॉरी एनवायरनमेंट एंड पीपल्स अवेयरनेस इन इट। क्रिएटिंग अवेयरनेस इन ऑल दीज एरियाज इन इम्पोर्टेंट, बिकॉज मेकिंग रेस्पॉन्सिबल ऑटोनोमस डिसीजन्स इज डिपेंडेंट ऑन ए चाइल्ड्स एबिलिटी। इट इज़ डिफिकल्ट टू ब्रिंग अवेयरनेस इन द क्लासरूम सिस्टम। इट इज़ ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टू सी अवेयरनेस बिकॉज एज टीचर्स। मेन पॉइंट्स टू प्रमोट अवेयरनेस एंड सेल्फ रेगुलेशन, वन बाय वन। फर्स्ट पॉइंट इज कीपिंग कम्युनिकेशन एंड हॉल्ड फ्रॉम द बिगिनिंग टू द लिमिट्स। टीचर्स मेक ए ग्रेट डील थ्रू आवर एक्शंस। इवन ऑन द फर्स्ट डे ऑफ स्कूल इट इज इम्पोर्टेंट टू एक्सप्रेस क्लियर boundaries and ensure that you keep students with them. Of course, they will make mistakes. It is important to set boundaries and tell students when to do what they need to do. This lays the foundation of developing their self-awareness and internal awareness of classroom boundaries. Second point, establish mindfulness process. A major part of the routine is a mindfulness exercise. Have students learn how to sit with their legs strength with their legs crossed. We discuss those things about our body and surroundings when we reach any place we want. For example, we note the temperature in the room and the step of our heartbeat. We practice gratitude or listen to distance rounds. We also set a weekly intention such as showing kindness or asking for a connection. By practicing since
mindfulness, my students create awareness within themselves, which supports their ability to self-regulate on their own. By the end of the year, each learner is able to establish a unique intention and discuss that intention in the morning meeting and closing cycle. Third point is emotional awareness and emotional regulation. The ability to notice forms a foundation upon which students can raise emotional awareness. Feelings are natural. Our reactions to them are natural, no matter how daily they are. Education is a process of overcoming natural inclination and changing one's place. Habits acquired under habits of self-awareness and self-regulation. Changing habits begin with awareness. It builds autonomy and a positive culture around emotional awareness. Meanwhile, normalizing both confirming and uncomfortable feelings. Fourth is structures for resolving conflicts. Typically, children do not naturally have a desire to resolve conflicts with peace and autonomy. We are going to create a place where all emotions are normalized, then we also need to make sure that we have taught children healthy, friendly behavior to deal with complex, uncomfortable feelings. There is a simple framework for colleges and their process. Colleagues and their process, it consists of four stages with a stream of thinking and speaking, as it is not enough to change the way students speak and interact during conflict resolution. We should also change how they think about conflict. These steps are: first, assume positive intent. Second, advocate for yourself. Third, let everyone tell their story. This session prepared by 2.0 digital version, Jyoti Vidyapeeth Women's University, Jaipur. Let's see in Hindi. Students, विद्यार्थियों, आज का जो सेशन है वो है कक्षा की परिस्थिति को बनाए रखना, पार्ट थर्ड, जिसमें हम जागरूकता तथा स्व विनियमन को बढ़ाना और इसके जो बिंदु हैं उस पर हम डिस्कस करेंगे, चर्चा करेंगे। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं प्रस्तावना की, परिचय की। विद्यार्थियों को स्वायत्तता, जागरूकता और विनियमन कौशल विकसित करने में मदद करते हुए शिक्षकों को संरचना प्रदान करनी चाहिए, क्योंकि शिक्षण और सीखना प्राकृतिक प्रक्रिया है, काम है। जब हम प्राकृतिक दुनिया में तुलनाओं पर विचार करते हैं तो हम उसे बेहतर समझ पाते हैं। जागरूकता तथा स्व विनियमन को बढ़ावा, हम इस पर बात कर रहे हैं। जागरूकता में आंतरिक शारीरिक और भावनात्मक जागरूकता के साथ साथ किसी के बाहरी वातावरण और लोगों में जागरूकता शामिल होती है। इन सभी क्षेत्रों में जागरूकता पैदा करना महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि जिम्मेदार बनाना स्वायत्त निर्णय एक विद्यार्थी की क्षमता पर निर्भर करता है। कक्षा प्रणाली में जागरूकता लाना एक जटिल कार्य है। शिक्षकों के रूप में जागरूकता को देखना
लगभग असंभव सा प्रतीत होता है। अब देखिए, जागरूकता और स्व विनियमन को बढ़ावा देने के लिए कुछ बिंदु हैं, ठीक है, एक एक करके हम बात करेंगे, जिसमें सबसे पहला है प्रारंभ से ही सीमाओं तक संचार और पकड़ बने रखना। शिक्षक हमारे कार्यों के माध्यम से एक महान सौदा करते हैं, महान कार्य करते हैं। स्कूल के पहले दिन भी स्पष्ट सीमाओं को व्यक्त करना और ये सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है कि आप छात्रों को उनके पास रखें। बेशक वे गलतियां करेंगे, सीमाओं को तय करना और विद्यार्थियों को यह बताना महत्वपूर्ण है कि उन्हें कब क्या करना है। यह उनकी आत्म जागरूकता और कक्षा की सीमाओं के आंतरिक जागरूकता के विकास की नींव रखना है। दूसरा है माइंडफुलनेस प्रक्रिया स्थापित करना। दिनचर्या का एक मुख्य हिस्सा माइंडफुलनेस व्यायाम है। क्या विद्यार्थियों ने अपने पैरों को सीधा करके बैठने के तरीके सीखे हैं? हम अपने शरीर और परिवेश के बारे में उन चीज़ों पर चर्चा करते हैं जब हम किसी भी स्थान पर पहुँचते हैं जो हम जानते हैं, जैसे वातावरण। एग्जाम्पल के लिए, हम कमरे में वातावरण, तापमान और हमारे दिल की धड़कन की गति पर ध्यान देते हैं। हम आभार का अभ्यास करते हैं या दूर की आवाज़ सुनते हैं। हमने एक साप्ताहिक इरादा भी तय किया, जैसे कि दया दिखाने या कनेक्शन के लिए पूछना। सच्चे मन से अभ्यास करने से मेरे विद्यार्थी अपने भीतर जागरूकता पैदा करते हैं, जो सड़क पर आत्मनियमन की उनकी क्षमता का समर्थन करता है। वर्ष के अंत तक प्रत्येक विद्यार्थी एक अनूठा इरादा स्थापित करने और सुबह की बैठक और समापन चक्र में उस इरादे पर चर्चा करने में सक्षम होते हैं। तीसरा पॉइंट है भावनात्मक जागरूकता और भावनात्मक विनियमन। नोटिस करने की क्षमता एक आधार बनाती है जिस पर विद्यार्थी भावनात्मक जागरूकता बढ़ा सकते हैं। भावनाएं स्वाभाविक हैं, उनके प्रति हमारी प्रतिक्रियाएं स्वाभाविक होती हैं, चाहे वे कितनी भी जटिल या घातक क्यों ना हो। शिक्षा प्राकृतिक झुकाव पर काबू पाने और भारी दबाव में अधिग्रहित किसी भी जगह की आदत को बदलने की प्रक्रिया है। स्पष्ट रूप से भावनात्मक पाठ्यक्रम सिखाने से हम बच्चों को आत्म जागरूकता और आत्मनियमन की नई आदत को अपनाने में मदद करते हैं। बदली आदतें जागरूकता से शुरू होती हैं। यह भावनात्मक जागरूकता के आसपास स्वायत्ता और एक सकारात्मक संस्कृति का निर्माण करता है। इस बीच आराम और असुविधाजनक भावनाओं को सामान्य करता है। चौथा पॉइंट है संघर्षों को हल करने के लिए संरचनाएं। आमतौर पर विद्यार्थी को स्वाभाविक रूप से शांति और स्वायत्ता के साथ संघर्ष को हल करने की इच्छा नहीं होती है। यदि हम एक ऐसी जगह बनाने जा रहे हैं जहां सभी भावनाओं को सामान्य किया जाता है, तो हमें यह भी सुनिश्चित करने की आवश्यकता है कि हमने बच्चों को जटिल असुविधाजनक भावनाओं से निपटने के लिए स्वस्थ मैत्रीपूर्ण व्यवहार सिखाया। सहकर्मियों और इस प्रक्रिया के लिए एक सरल ढांचा है। इसमें चार चरण शामिल हैं, सोच और बोलने के एक स्टेम के साथ, क्योंकि यह विद्यार्थियों को बोलने और बातचीत के दौरान बातचीत करने के तरीके को बदलने के लिए पर्याप्त नहीं है। हमें यह भी बदलना चाहिए कि वे संघर्ष के बारे में कैसे सोचते हैं। अच्छे जो चरण है, वो जिसमें सबसे पहला है सकारात्मक मनसा मानी, दूसरा अपने लिए वकालत करें, और तीसरा सभी को अपनी कहानी बताएं। तो ये हमने आज के सेशन में बात करी, जो कि कक्षा की परिस्थितियों को बनाए रखना, ये पार्ट तृतीय था, तीसरा था, थर्ड था। ये जो सेशन है वो डिजिटल वर्जन 2.0 ज्योति विद्यापीठ महिला विश्वविद्यालय के द्वारा तैयार किया गया है। आप आगे यूं ही इन वीडियोस को देखते रहें और अपने जो सेशंस हैं वो कंप्लीट करते रहें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।